ਆ ਤੂੰ ਫੇਰ ਆ ਕੇ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਸੀ ਨਾ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਂਟੀ ਜੀ ਮੈਂ ਕੋਈ ਦੁੱਧ ਵਰਤਾਨ ਨਹੀਂ ਆਈ ਤੂੰ ਫੇਰ ਕੀ ਕਰਨ ਆਈ ਸੀ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਨੀਂਦ ਖਰਾਬ ਕਰਤੀ ਆਂਟੀ ਜੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਰਸੋਈ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਰਸੋਈ ਕੋਈ ਤਾਜ ਮਹਿਲ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੂੰ ਦੇਖਣੀ ਹੈ ਕਿਤੇ ਚੋਰੀ ਕਰਨ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਆਈ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਆਂਟੀ ਜੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਬਸ ਕੌਣ ਹੈ ਭਗਵਾਨ ਨੇ ਜੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤੁਸੀਂ ਸੋ ਜਾਓ ਤੂੰ ਨਿਕਲ ਇਥੋਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਹੁਣੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਫੋਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਕੀ ਇੱਕੋ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੀ ਰਸੋਈ ਚ ਗੈਸ ਸਿਲੰਡਰ ਨੂੰ ਨਾ ਸਿਲੰਡਰ ਦੀ ਪਾਈਪ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖਿਓ ਆਂਟੀ ਜੀ ਨਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਿਓ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸਵੇਰੇ ਸਵੇਰੇ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨੀਂਦ ਖਰਾਬ ਕਰਨ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿਉਂ ਬਾਰ ਬਾਰ ਫੋਨ ਕਰਕੇ ਸਿਰ ਖਾਦਾ ਹੈ ਉਹ ਦੀਦੀ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਖੁਦ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਸਪੋਲੇ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਵੀ ਪਾਰਟੀ ਚ ਜਾਣ ਤੋਂ ਰੋਕੋਗੇ ਮਗਰ ਉਹ ਸਪੋਲਾ ਤਾਂ ਥੱਲੇ ਰੈਡੀ ਹੋ ਕੇ ਬੈਠਾ ਜਾਣ ਵਾਸਤੇ ਬਸ ਇੰਨੀ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਤੇ ਇੰਨਾ ਰੋਲਾ ਪਾਇਆ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਰੋਕ ਲਾਂਗੀ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕਹਿਤਾ ਨਾ ਰੋਕ ਲਾਂਗੀ ਮਤਲਬ ਰੋਕ ਲਾਂਗੀ ਪਰ ਕਿੱਦਾਂ ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਜੀ ਅੰਕਲ ਜੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਮੰਨੋਗੇ ਹਾਂਜੀ ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੀ ਰਸੋਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾ ਗੈਸ ਵਰਤਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਿਲੰਡਰ ਵਾਲੀ ਪਾਈਪ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰਕੇ ਹੀ ਗੈਸ ਚਾਲੂ ਕਰਿਓ ਅੱਛਾ ਜੀ ਜੇ ਮਤਲਬ ਕੋਈ ਹੈ ਕੋਈ ਹੈ ਸੁਣੋ ਸੁਣੋ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਬ੍ਰੇਕਫਾਸਟ ਕਰੇ ਬਿਨਾ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਘਰੋਂ ਕਿਵੇਂ ਜਾਣ ਦੇ ਸਕਦੀ ਹਾਂ ਤੂੰ ਸੋਚ ਵੀ ਕਿਵੇਂ ਲਿਆ ਮੈਂ ਕਿੰਨਾ ਲੱਕੀ ਆ ਨਾ ਜੋ ਮੈਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਰੂਪ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ ਮੰਮਾ ਮਿਲੇ ਨੇ ਖਿਆਲ ਕਿਵੇਂ ਨਾ ਰੱਖਾਂ ਮੇਰੇ ਸਾਰੇ ਬੇਟਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਇੱਕ ਤੂੰ ਹੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕਹਿਣਾ ਮੰਨਦਾ ਹੈ ਚੱਲ ਗੱਲਾਂ ਛੱਡ ਹੁਣ ਆ ਬੈਠ ਖਾਣਾ ਖਾ ਲੈ ਚੱਲ ਆ ਉਹ ਗੱਲ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਕਿ ਹੁਣ ਮੈਂ ਇਸ ਕੰਮ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬੋਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹਾਂ ਇਸ ਵਕਤ ਸਿਰਫ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੀ ਲਾਈਫ ਚ ਪੈਸਾ ਤੇ ਐਸ਼ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕੋਈ ਮੁਸੀਬਤ ਨਹੀਂ ਕੀ ਹੋਇਆ ਪੁੱਤਰ ਕੀ ਹੋਇਆ ਨਹੀਂ ਮਮ ਇੱਕਦਮ ਤੋਂ ਪੇਟ ਚ ਬੜਾ ਦਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਖਾਣਾ ਨਹੀਂ ਨਾ ਖਾਂਦਾ ਠੀਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਾਂ ਪੇਟ ਦਰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਦਵਾਈ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੀ ਹਾਂ ਤੂੰ ਨਾ ਆਰਾਮ ਕਰ ਤੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣ ਲੈ ਤੂੰ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗਾ ਚੱਲ ਉੱਠ ਇੱਥੋਂ ਆ ਜਾ ਪੋਪੀ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਤੂੰ ਛੇਤੀ ਕਰ ਨਾ ਜਲਦੀ ਜਾ ਹਾਂ ਦੀਦੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਜਾ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਉਹ ਕੀ ਰੌਲਾ ਪਾਇਆ ਕੀ ਇੰਨੀ ਬਾਜੜ ਪੈ ਗਈ ਤਾਰਜੀ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਨਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਉਹਦਾ ਸਟਮਕ ਅਪਸੈਟ ਹੋ ਗਿਆ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਲੋ ਸਾਰੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਇਸ ਹਾਲਤ ਚ ਇਕੱਲੇ ਛੱਡ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦੀ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰੋ ਮੋ ਤੁਸੀਂ ਜਾਓ ਆਈ ਵਿਲ ਬੀ ਫਾਈਨ ਔਰ ਰੀਟਾ ਤੂੰ ਫਿਕਰ ਨਾ ਕਰ ਨੈਨ ਕਰੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਕੁਸ਼ਲਿਆ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਦਾ ਧਿਆਨ ਵੀ ਕਰ ਲੈਗੀ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੀ ਹੋਇਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਹੈ ਮੈਂ ਨੈਨ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਬੁਲਾ ਲਿਆ ਇਹ ਸਿਰਫ ਬੀਜੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਘਰ ਦੇ ਹਰ ਮੈਂਬਰ ਲਈ ਫਿਕਰਮੰਦ ਹੈ ਇਹ ਤੂੰ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਰਾਜਵੀਰ ਨੈਨ ਤੂੰ ਧਿਆਨ ਰੱਖ ਲਈ ਅਸੀਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅੱਛਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੇ ਕਾਰ ਚ ਨਿਕਲੋ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਕੰਮ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਉਹ ਨਿਪਟਾ ਕੇ ਬਸ ਬਾਈਕ ਤੇ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਮਗਰ ਹੀ ਆ ਹੇ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁਛ ਨਾ ਹੋਏ Thank you.
मेरे होंगे मैं दिवास जी नू कुछ नहीं हो देंगे। अपने दिवास जी नू बचाने लिए मैं मौत ना भी लड़ जाऊंगी। लगता घर वाले आ गए। भी हो जा शुरू। लाइट कैमरा एक्शन। जी, मैं बहुत कोशिश की थी पर मैं दिवान शिनो साथ से तो बचा नहीं पाई। नहीं ना पुत्र, मैं जानता तू दिवान शिनो बचाने की पूरी कोशिश की थी हो रही है तो तेरी मेहनत सद गई। दिवान आज जिंदा है। माता नैना देवी जी का बहुत बहुत शुक्रिया कि दिवास जी ठीक ने, नहीं तो मैं जीते सी मर जाना सी। हे नैना देवी, इस व्याह करके नैन नु कितना कुछ भुगतना पै रहा है। मैं हाथ जोड़ के अरदास करता कि छेती तो छेती दिवास नैन नु अपना ले। अंदर जी मैंनु दिवास जी दे कोल ले जाओ, मैंनु उन्हां नु देखना है। ना पुत्र, पुत्र तू बैठो नहीं उठना, तेनु आराम की सख्त लोड़ है। फिकर ना कर, दिवास इतनी है कितने हो मैनू उन्होंने को ले। सब मेरे घर के होया, ये सब मेरी गलती है। मैनु माता नैना देवी जी ने होने वाला दृश्य विखाया भी सी। मैं शायद लेट हो गई, टाइम से जाके उन्होंने हाथ से तो नहीं बचा पाई। माता नैना देवी जी, मैं सभी सिर पूछ जानी आज हालात कुछ और होने सी, हादसा होने तो बच जाना सी। ओकी दीदी जी, इतनी वधिया पार्टी चल रही सी फिर तुसी सानू उठा के इस बुढ़ी माई दे कमरे च क्यों ले आए? हाँ मम्मा, आए लगदा जिवें 5 स्टार तो उठा के ना टुटी रड़ी दे बिठाता हो। बेवकूफो, मैं तो तुहाडी खुशी नू दुगनी करन दी कोशिश कर रही सी। दिवांश ते नयन दी मरण दी खुशी च असी ए चेक करना तो भूल ही गए कि गैस नाल बुढ़ी माई जिंदा है कि मर गई। ओ फिर शुभ काम विच देरी काहदी, जल्दी चेक करो की पता दूसरी बोतल खोलन का मौका उन्हें ही मिल जाए। सही क्या मामे? होगी तसल्ली, मर गई बुढ़ी माई। चिंता है, तेरा हर वाली लक्की ड्रॉ निकल आता है, तू हर बार बच जाती है, इस बार फिर बच गई। चल कोई नहीं, लगता है यमराज नू रिश्वत देके बैठी है। पर एक खुशखबरी तो मैं तेनू सुनाई देनी हूं, तेरा पोता दिवांश ते तेरी रूममेट नयन दोनों रब नू प्यारे हो चुके ने। का रीटा, बुद्धि भ्रष्ट गई है तेरी। दिवांश की जान बचाने लिए होती दुश्मन किस तरह हो सकती है? मैंने सब कुछ जानबूझ के थोड़ा किया है, नालो अपनी जान क्यों खतरे च पाएगी? तार जी तुसी एनु नहीं जानते, इदा दे लोग वड्डे घरां च अपनी जगह बना ली किसी भी हद तक जा सकते ने। दिवांश तमीज ना गल कर, जे ए ना होंदी ते तेरा पता नहीं की हाल हुंदा।
जदों तू बेहोश पिया सी ना उदो ये बेचारी तेन बचाने दे यतन कर रही सी। जे इन्हें हिम्मत करके बारी का शीशा ना तोड़िया हुंदा ते पता नहीं की हुंदा। वेख बेचारी दे हत्थ तक किन्नी सट लगी है। मैनू चंगी तरह पता पहला इन्हें गलती की, फिर गलती छुपाने लई खिड़की का शीशा तोड़िया, फिर विचारी बनन लई अपना हाथ जख्मी कर लिया ताकि सब दियां नजरां च चंगी बन सके। एंड शी इज सक्सेसफुल। रीटा जिस कुड़ी का तैनू धन्यवाद करना चाहिए तू बिना सोचे समझे उत्ते इल्जाम लगा रही है ते बस लुकी कर रही है। जानती है तेरे दोवे पुत्र अज जिंदा ने ता इस कुड़ी करके। पहले ने सहदेव की जान बचाई फिर दिवांश दी। नैन मैं रीटा दे इस बर्ताव ले तेरे तो हाथ जोड़ के माफी मांगता। नहीं जी गलती मैं की थी तो माफी भी मैं ही मांगागी ना। नैन मेरे तो गलती होगी मैं तेनू गुस्से च पता नहीं की कुछ बोल दिता मैनू माफ कर दे। मां ना दिवांश नू जरा जिनी भी खोच लगती है ना तो मेरी जान निकल जाती है। नहीं नहीं आंटी जी मैनू थोड़ी किसी गल का बुरा नहीं लगा। तुसी मेरे को माफी ना मंगो दिवांश जी नू लैके थोड़ी फिक्र जायज सी। नैन मनु तेरे ते मां ने नैन अज फिरनी खान दा मेरा बड़ा मन कर रहा है। फिरनी पर ओ तो मैं बनानी नहीं आंदी। हेलो मम्मी जी भी आ गए पर मम्मी जी तुहानू फिरनी बना के खवाओगे। इनू तो मैं जहर की पूड़ी भी ना देवा फिरनी तो बड़ी दूर की गल है। हाँ क्योंकि जहर की पूड़ी तो तुसी हुण तक सारे घर दियां नू खवांदे आए हो इस करके तो सारे घर दे अपने वश च कीते होए ने। शबन तमीज नाल गल कर मैं तेरी जठानी हाँ। शगुन आंटी जी थोड़ा फिरनी खान का मन है ना फाड़े लिए फिरनी मैं बनाऊंगी मेनू मेरे मम्मी जी ने सिखाई सी। लो जी सारी प्रॉब्लम ही सॉल्व होगी। नहीं तो इदा कर चाची लिए फिरनी बना के लेके आ। हाँ बनाओ बनाओ जिन्हें जो बनाना बनाओ देखते हैं किदे खाने की तारीफ होंदी है। पीजी मेरा दम घुटता है इस झूठ नाल कदे अपनी जिंदगी च अपने आप नू इन्ना हेल्पलेस महसूस नहीं किया जिन्ना हुण कर रहा। उतो है नैन ने इन्हें मेरी लाइफ हेल बना के रखी है जो उस कुड़ी की वजह तो पता नहीं की हो जाना सी। जब तो है नैन मेरी लाइफ ही चाहिए है ना मेरी जिंदगी च कुछ भी ठीक नहीं हो रहा। पुत्र जे मैं बोल सकती हुंदी ता तेन चंगी तरह समझांदी कि जिस कुड़ी नू तू गलत समझ रहा है असल च ओ कुड़ी तेरी जिंदगी नू नवा राह दिखाएगी ते ए राह तेनू सिर्फ ते सिर्फ खुशियां वाल लेके जाएगा। माफ करना देवांश जी मैं नहीं जानती सी कि मेरे इत्थे आण नाल तुहानू इन्नी तकलीफ होएगी। मैं कदे सोचा भी नहीं सी कि जिस इंसान दी जिंदगी च मैं सिर्फ खुशियां देखना चाहती हाँ उस इंसान की अखा च मेरे घर के अथरू होंगे। नैना देवी तुसी दसो मैं किहड़े पासे जावां जे पत्नी धर्म निभाने की कोशिश कर रही हाँ तो दिवांश जी नाखुश ने
ਇੱਥੇ ਜੇ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਤੋਂ ਦੂਰ ਜਾਨੀ ਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਰਾਂ ਤੇ ਕੀ ਕਰਾਂ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ? ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਇੰਨੀ ਸ਼ਕਤੀ ਦਿਓ ਕਿ ਮੈਂ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸਿਰਫ ਸੁੱਖ ਤੇ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨਾਲ ਭਰ ਸਕਾਂ। ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਰਿਹਾ ਨਾ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ, ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪੂਰਾ ਯਕੀਨ ਹੈ ਕਿ ਇੱਕ ਦਿਨ ਮੈਂ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਦਾ ਦਿਲ ਜ਼ਰੂਰ ਜਿੱਤ ਲਾਂਗੀ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਤੇ ਯਕੀਨ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜੋ ਵੀ ਕਰਦੀ ਆਈ ਹਾਂ ਨਾ, ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਮੇਰਾ ਸਿਰਫ ਇੱਕੋ ਮਕਸਦ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਬਚਾਉਣਾ। ਹੇ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ, ਅੱਜ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਖੁਸ਼ ਹਾਂ ਤੇ ਮੇਰੀ ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹੋ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੱਜ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਘਰ ਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਮੈਂਬਰ ਦਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਮਿਲ ਗਿਆ। ਇਹ ਕਿਰਪਾ ਵੀ ਨਾ ਸਿਰਫ ਤੁਹਾਡੇ ਕਰਕੇ ਹੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਤੱਕ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਸਫ਼ਰ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਬਾਂਹ ਫੜੀ ਹੈ ਨਾ, ਐਵੇਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਵੀ ਆਪਣਾ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਰੱਖਿਓ। ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ, ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਘਟਨਾ ਦੇ ਦ੍ਰਿਸ਼ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਦਾ ਚਿਹਰਾ ਕਿਉਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਤਾਂ ਹਸਪਤਾਲ ਤੋਂ ਘਰ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਹੋਰ ਖਤਰਾ। ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ, ਇਹ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ? ਮੈਂ ਕੁਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਹੀ। ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਲੱਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਖਤਰਾ ਨਹੀਂ, ਪਰ ਇਹ ਕਿੱਦਾਂ ਹੋ ਸਕਦਾ? ਫਿਰ ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰ ਬਾਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਥੱਕੇ ਮਾਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ? ਕੁਝ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਰਿਹਾ, ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲਾਵਾਂ? ਮੈਂ ਰਾਜਵੀਰ ਅੰਕਲ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੀ ਹਾਂ। ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਹਜੇ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੀ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਦੀ ਜਾਨ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ ਕੌਣ। ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਦੇ ਪੰਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਲੱਗਣ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਸਕਦੀ। ਕੀ ਪਤਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਦਾ ਦੁਸ਼ਮਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਪਣਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੀ ਹੋਵੇ। ਹਾਂ, ਜੇ ਗੱਲ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਗਈ ਤਾਂ ਦੁਸ਼ਮਣ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਪੈਰ ਸੰਭਾਲ ਲੇਗਾ। ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਗੱਲ ਸਿਰਫ ਆਪਣੇ ਤੱਕ ਹੀ ਰੱਖਣੀ ਪਊਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦੀ ਕਿ ਦਿਵਾਂਸ਼ ਜੀ ਦੀ ਜਾਨ ਨੂੰ ਹੁਣ ਕੋਈ ਹੋਰ ਖਤਰਾ ਹੋਵੇ। ॐ गृणी सूर्याय नमः। ॐ गृणी सूर्याय नमः। सूरज देवता नूं जलता चढ़ा दिता, हुण दिवांश जी दा आशीर्वाद किद्दां लवां? ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਦੇ ਬਿਨਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰਾ ਇਹ ਸ਼ਿਵਰਾਤਰੀ ਵਰਤ ਸਫਲ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਹੇ ਮਾਤਾ ਰਾਣੀ, ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਮਦਦ ਕਰੋ
तुसी मैनू कोई तरकीब दसो। तेन सवेरे सवेरे भी आराम नहीं है ना, या तो तेरी अपनी नींद पूरी नहीं हुई, या तो आ नहीं वेख्या गया कि मैं आराम नाल एक्सरसाइज किद्दां कर रहा। चलो चल के दुखी किया जाए। मैनू माफ कर दो दिवांश जी, मैं तो बस जा ही रही सी। माता रानी दिवांश जी की रक्षा करना, उन्हां दी उम्र लंबी करियो, नाले मेरे ते कृपा करना कि मैं अपने दिवांश जी की रक्षा कवच बन के हमेशा उन्हां दे नाल खड़ी रवां। ओ हेलो, आ की कर रही है? दिवांश जी मैं ना थोड़ी लंबी उम्र दे लई वर्त रखिया सी, ते मैं ये संकल्प लिया सी कि अज मैं थोड़े हथों पानी पी के व्रत खोला। जे तुसी मेरे लिए इन्ना कर दो ना, थोड़ी बहुत मेहरबानी होएगी। इन्ना ओवर कॉन्फिडेंस? सीरियसली तू सोच भी किद्दां लिया कि मैं तेरे कहने ते कुछ कर लांगा? एंड वन सेकंड, तेनू मेरे लिए रब तो कुछ मंगन दी लोड़ नहीं है। जे मंगना ही है ना, अपने लिए थोड़ा दिमाग मांग ते मेरा पिछा छड़। दिवांश पुत्र की गल, बड़ा सूरज की तरह तप रहे, सब ठीक तो है ना? हां जी मम्मा सब ठीक है। सब ठीक लगता रहा नहीं, जरूर इस नयाने दिवांश नु कुछ किया है, जड़ा वो अपसेट हो गया। समझ नहीं आ रहा चल की रहा। त्र्यंबकं यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनं उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्युमोक्ष्य मामृतात्। दीदी जी तुसी भी ना मनोरमा वांगू टेढ़े मेढे मुंह बना के गुस्से च इत्थे आ गए जे। ते होर उत्थे बैठ के उस कुड़ी दा ड्रामा वेखा। तू वेख्या ना पोंपी किस तरह एक एक करके वो अजिहे काम कर रही है कि सारे गोली गोली ओदे नां दी माला जप रहे ने। सारे परिवार दे सामने महान बनना चाहुंदी है। हो हो दीदी जी तुसी भी ना छोटी छोटी गल दा स्ट्रेस लै लैंदे जे। नाले ਤੁਹਾਡੇ ਫੇਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਮੇਕਅਪ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਟੈਨਸ਼ਨ ਟੂਨਸ਼ਨ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰੋ। ਅਰੇ ਉਸ ਨਯਨ ਨੂੰ ਜਿੰਨੇ ਨੰਬਰ ਬਣਾਉਣੇ ਆ ਨਾ ਬਣਾ ਲੈਣ ਦੋ। ਆਪਾਂ ਸਹਿਦੇਵ ਨੂੰ ਭੇਜਿਆ ਨਾ ਉਹਦੀ ਜਨਮ ਕੁੰਡਲੀ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ, ਬਸ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਉਹਦੀ ਸੱਚਾਈ ਸਾਡੇ ਹੱਥ ਲੱਗ ਜੇ
फिर असि ओनू दसांगे कि नंबर किदां बनाई दे ने ते नाले इस घर दे विचों धक्के मार के कढ़ांगे जिदां चाह चो मक्खी कढ़ के सुट्टी दी है। पर ओ सहदेव को दसे तां ना जदों भी इस मुंडे नू कोई इंपोर्टेंट काम करन भेजो ना इहदा फोन ही स्विच ऑफ हो जांदा है, किसे काम दा नहीं है, निकल गया होना कितने आवारा गर्दी करन। ओहो एदां किदां अगर तां ओ ताडा ही मुंडा है ना ते ट्रेनिंग भी ओनू तुसी दित्ती है, ओ अपना काम कीते बिना वापिस आ जाए इदां हो नहीं सकदा दीदी जी। इसे गल दा तां रोला है कि ओ मेरा पुत्तर है पर ओदियां हरकतां तेरे ते गईयां ने। मम्मी जी किटी जे कोई फालतू दी गल है ना तो हुणे रूम चो बाहर निकल जा, मैं नहीं सुननी। पर मम्मी जी दार जी तुहानू नाश्ते लई बुला रहे ने। ओ दीदी मम्मी जी दा टेंपरेचर इतना हाई क्यों है, किते फिर मेरे तो कोई गलती तो नहीं होगी। हो हो किटिए तेरे तो गलती नहीं हुई, गलती हुई है उस नयन तो। है नयन दी, पर नयन दा खाने दे नाल की लेना देना। ओहो गलती करके सफाई देने दी कोई लोड़ नहीं, असी तेरे ते भरोसा करके तेनु इस घर च रखिया, दार जी ने तेनु अपनी धी मनिया, तू साडे पिट च छूरा खोबन दी प्लानिंग कर रही है ते अपनी प्लानिंग नु कामयाब करन लई मौका दे के दीवार से दौरे पा रही है। तेरे वर्गियां एहसान फरामोश ते आवारा कुड़ियां लई मेरे कोल इक्को शब्द है, चरित्रहीन। नाले तुसी भी एदी भोली भाली शकल ते ना जाओ, आ जेड़े एने दिना तो खेखन कर रही सी मैं सब देख दी आ रही हां, ए इत्थे काम ली नहीं किसे होर मकसद ली आई है, बस हो गया तेरा टाइम खत्म, तेरे वर्गी शातर कुड़ी नू मैं एक मिनट भी अपने घर च नहीं रहन देंगी। आंटी जी मेरी गल तो सुनो, मैनू अपनी गल समझा दा एक मौका जा दियो, मैनू माता रानी की कसम लगे मेरे मन च कोई पाप नहीं सी, मैं तो अपनी बकवास बंद कर ते चल इत्थों। मैनूं यकीन है दिवांश जी जरूर आंटी जी नूं समझाणगे। रीटा रीटा रुक जा, ये तू की कर रही है, छड़ नैन दा हाथ। घर आए बंदे नाल कोई इस तरह करदा है?